हेलो एवरीवन, होप यू ऑल आर गुड। एक इंटरेस्टिंग पेशेंट आए, बोले सुबह नींद में यॉर्निंग किया, बगासे लिए और उस टाइम फेस के मसल्स शायद ओवर स्ट्रेच हो गए। क्या आपके पास कोई ट्रीटमेंट है? उन्हें वन साइड फेस पे बहुत ज्यादा स्वेलिंग एंड पेन था। वी सेड यस ऑफ कोर्स। फिर क्या, हमने दिया उन्हें ट्रीटमेंट, अल्ट्रासाउंड थेरेपी, माइल्ड मसाज एंड आइस पैक और थोड़ा फेशियल मोबिलाइजेशन। और आफ्टर ट्रीटमेंट लाइक इंस्टेंट विजिबल रिलीफ। लाइक फॉर एग्जाम्पल 100% उन्हें स्वेलिंग था तो 80% गायब। तो अगली बार यॉर्निंग करते वक्त, बगासे लेते वक्त थोड़ा ध्यान से। फिजियोथेरेपी हर छोटी चीज का सॉल्यूशन है। मिलते हैं कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग नेक्स्ट केस के साथ। टेक केयर।